नमस्कार। मुंबई के दहिसर बोरीवली स्टेशन के बीच ओवरहेड तार टूटने की वजह से मुंबई की लोकल ट्रेन थम गई। यह घटना आज बुधवार को 10 बजे के करीब हुआ। काफी मशक्कत के बाद मुंबई की एसी लोकल ट्रेन का दरवाजा खोला गया और यात्रियों को बाहर निकाला गया। कई यात्री अगले स्टेशन पर जाने के लिए पैदल ही निकल पड़े। आप वीडियो में देख सकते हैं किस तरह से तार टूट गया है और लोग उसे बना रहे हैं। बिजली का तार टूटने की वजह से मुंबई की लोकल ट्रेन वेस्टर्न रेलवे पर रफ्तार धीमी हो गई है। हालांकि दूसरे रेलवे ट्रैक पर लोकल ट्रेन चल रही है। आप देख रहे हैं इस वक्त की ताजा खबर एसपी अपडेट यूट्यूब चैनल पर। मुंबई महाराष्ट्र की सभी ताजा खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन जरूर दबाएं। थैंक यू।